बदलते मौसम को देखते हुए एक खांसी की समस्या हर किसी व्यक्ति को हो जाती है, जो खांसी आगे चलकर बहुत बड़ा कारण बन सकती है बीमारी का। इसी खांसी की समस्या को कम करने के लिए, मतलब खांसी खत्म करने के लिए, एक टैबलेट मिल जाएगी आपको किसी भी केमिस्ट की दुकान पर, टस्क्यू DX। आप इसको दिन में 3 बार लें और 3 बार लेने पर आपकी खांसी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी 2 ही दिन में। लगातार 2 दिन खाने के बाद भी यह अगर खांसी खत्म नहीं होती है तो उसी के साथ साथ एक एंटीबायोटिक ले सकते हैं आप, एजिथ्रोमाइसिन, दिन में 1 बार, या फिर आप ले सकते हैं मेगा CB टैबलेट दिन में 2 बार। लगातार 3 दिन ले लें, 3 दिन के बाद खांसी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी। यदि खांसी खत्म नहीं होती है डॉक्टर से संपर्क करें। इसे ऐसी ही जानकारी के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।